आवाज सुनिए, आग जल रही है आवाज। काफी घास है, वही घास जला दिए हैं ना। ये घास देखिए, एक घास होती है, यही जला दिए हैं। देखिए कितनी आवाज कर रही है, ऐसे जैसे पटाखा टूट रहा हो। इस तरह से कोई हरी घास सोचो, इस तरह से आवाज कर रही है।